का व्लॉग बहुत ही स्पेशल है। आज एक व्लॉग में आपको रोड्स दिखेंगे, कैनल्स दिखेंगे, फॉरेस्ट दिखेगा, हाईवेज दिखेंगे, विलेज दिखेगा, विलेज का व्लॉग भी आप देखेंगे और क्या है, नदी देखेंगे, बैराज देखेंगे और डैम देखेंगे। तो ये व्लॉग पूरा देखिएगा, आपको बहुत कुछ दिखेगा इस ब्लॉग में। ओह हाँ, टी गार्डन्स भी मिलेगा, पैडी फील्ड्स मिलेगा, बहुत कुछ सोच भी नहीं सकते इस ब्लॉग में आपको कितना कुछ देखने को मिलेगा। तो पूरा ब्लॉग देखिएगा ज़रूर, मेरा ये रिक्वेस्ट है। और ब्लॉग पसंद आए तो लाइक कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल अभिरुप ब्लॉग। तो बहुत दिन के बाद ब्लॉग कर रहा हूँ, आशा करता हूँ कि ये ब्लॉग आपको पसंद आएगा। फ्रेंड्स, आज का ब्लॉग बहुत ही स्पेशल है क्योंकि आज मेरा अपग्रेडेशन ट्रेनिंग प्रोग्राम है फार्मासिस्ट का। ये सब जगह में हो रहा है, मुझे जितना दूर पता है। तो उसके लिए मैं जलपाईगुड़ी जा रहा हूँ। जलपाईगुड़ी एक सिटी है, मेरे सिटी के बगल में ही है। हम लोग का डिस्ट्रिक्ट टाउन है। और एक बात ये है कि बहुत दिन बाद मैं अपने बहुत ही करीबी दोस्त से मिलने जा रहा हूँ, जिससे बहुत दिन मैं नहीं मिला हूँ। उसका नाम है अग्निरूप। फ्रेंड्स, अभी जहाँ से मैं जा रहा हूँ वो है फुलबारी कैनल। ये कैनल तीस्ता रिवर से स्टार्ट होता है, मैन मेड है, इसीलिए कैनाल है। जैसे कि आपको पता है, मैं भी कुछ ऑब्वियस सा बात कर देता हूँ ब्लॉग में। सॉरी, आपको ये सहन करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, व्यू देखिए, क्या व्यू। हाँ, एक साइड में विलेज, गांव, खाली एरिया, और एक साइड में कनाल। आज का वेदर भी बहुत अच्छा, एकदम ब्राइट सनी डे है। फ्रेंड्स, ओहो, रास्ता ब्लॉक है, तो दूसरे रास्ते से जाना होगा। नहीं, ज़्यादा दूर नहीं है, पास ही है। तो चलिए घूम के जाते हैं। फ्रेंड्स, ये एक गांव है, गांव के बीच से हम जा रहे हैं। वाह, एक छोटा सा नज़ारा देखिए फ्रेंड्स। वाह वाह, क्या नज़ारा। फ्रेंड्स, अभी जो गांव से हम जा रहे हैं वो रास्ते में आता है, जैसे कि आप देख रहे हैं। ये भी मैं कुछ चीज़ ना एकदम ऑब्वियस बोल देता हूँ, सॉरी, थोड़ा आप लोग को सहन करना पड़ेगा। फ्रेंड्स, गाँव का ये जो खुशबू है ना, ये वो क्या खुशबू है। ये खुशबू सिर्फ आपको गाँव में ही मिल सकता है। स्पेशली जो लोग जानते हैं, जो लोग गांव से हैं, हम लोग को पता होगा। और हम लोग के यहाँ पे के गाँव में एक स्पेशल खुशबू रहता है जूट का। हाँ, यहाँ पे बहुत जूट कल्टीवेशन होता है, उसी का खुशबू रहता है पूरे गांव के एटमॉस्फेयर में। और वो खुशबू क्या मज़ेदार खुशबू होता है। वाह वाह। और ये नज़ारा देखिए, अभी जूट का सीज़न नहीं है, जूट का सीज़न चला गया है। तो अभी पैडी है, पूरा गांव में कल्टीवेशन हो रहा है। आप देख सकते हैं आजू बाजू में पूरा पैडी फील्ड्स है। अभी ये छोटा है। ट्रेन लाइन, सिग्नल लग गया, थोड़ा रुकना पड़ेगा। ट्रेन क्रॉस होने के बाद फिर निकलते हैं। अरे ज़्यादा रुकना नहीं पड़ा, ट्रेन क्रॉस हो गया। तो चलिए फ्रेंड्स, ये जो घर के साइड में जो स्टिक्स देख रहे हैं, ये जूट का मतलब स्टेम। इस स्टेम से हम लोग फाइबर निकालते हैं जूट का। वो जूट फाइबर्स यूज़ होता है। और बाकी का जो रॉ स्टेम है, हार्ड पार्ट, वो ऐसे
सुखा के हम लोग यहाँ के गांव में मेनली वॉल्स रूफ इस सब में काम में लगता है, और हाँ फ्यूल के काम में भी लगता है। और ये जो साइड में जो फाइबर्स देख रहे हैं टंगा हुआ, ये जूट है, यही जूट का फाइबर्स है। इससे ही जूट का वो सब जो प्रोडक्ट्स जो तैयार होता है, जैसे कि रस्सी, बैग, ये सब इसी फाइबर से तैयार होते हैं। तो आपको पता चल गया आज कि जूट से क्या क्या होता है, जूट को कैसे यूज करते हैं, है ना ये ब्लॉग इंफॉर्मेटिव। अरे वाह क्या नज़ारा है फ्रेंड्स। हम लोग अभी टी गार्डन के अंदर से जा रहे हैं। हाँ मैं तो भूल ही गया था, इस रास्ते में टी गार्डन भी आता है, टी गार्डन भी मिलेगा आपको। चलिए जलपाईगुड़ी और ज़्यादा दूर नहीं है, 10-12 किलोमीटर है यहाँ से। तो जलपाईगुड़ी सिटी में जाके मैं आपको दिखाता हूँ कैसा है ये। फ्रेंड्स हम लोग जलपाईगुड़ी सिटी में एंटर कर चुके हैं। यही है जलपाईगुड़ी सिटी, ज़्यादा पॉपुलेटेड नहीं है, छोटा सा शहर है। यहाँ पे राजा का पैलेस भी है, मतलब राजा रहते थे यहाँ पे, इसीलिए बाद में ये डिस्ट्रिक्ट रोड बन गया। ये शहर बहुत ही पुराना और बहुत ही कल्चर्ड शहर है। तो अभी होटल जाते हैं, होटल जाके मैं हो सके तो आपसे मिलूंगा, अगर व्लॉग करूँ तो, नहीं तो बाद में मिलेंगे। फ्रेंड्स सॉरी व्लॉग नहीं कर सका, कल तो एकदम ही नहीं कर सका, कल तबीयत कुछ अच्छा नहीं था। फिर मेरा दोस्त आज आया सुबह और ट्रेनिंग था, ट्रेनिंग के वहाँ पे भी कैमरा अलाउड नहीं था, तो कुछ फ़ोटोज़ लिए, वो फ़ोटोज़ मैं आपको दिखा आप देख रहे हैं। और बाकी क्या, बाकी सब बढ़िया है। कल देखता हूँ क्या होता है, नहीं तो कल तो रिटर्निंग के टाइम में मैं ब्लॉग करूँगा ही, इस टाइम में मेरा दोस्त भी रहेगा। और मेरा दोस्त थोड़ा कैमरा शाही है, इसीलिए ब्लॉग और भी नहीं किया, वो मना कर रहा था, इसलिए नहीं। तो जाने के टाइम में जब रिटर्न करेंगे उसके टाइम में मिलेंगे। और जो मेरे दोस्त के घर में जाने का बात था, वो भी मैं आज नहीं जा रहा हूँ। तो फ्रेंड्स हम लोग अभी स्टार्ट कर चुके हैं जलपाईगुड़ी से। मैं फ्रेंड के घर में जाऊंगा, लेकिन रहूंगा नहीं आज, तो उसको घर छोड़ के फिर मैं वहां से घर चला जाऊंगा। और एक बोनस टिप है, बोनस पॉइंट है कि आपको हिल्स भी थोड़ा देखने को मिलेगा, क्योंकि उसका घर उदलाबारी में है। मैं उदलाबारी से फिर शेबाव होके फिर मैं सिलीगुड़ी एंटर कर जाऊंगा। आज तबीयत अच्छा नहीं है, बुखार जैसा लग रहा है, तो चलिए। ओ हाँ, आज फॉरेस्ट भी देखने को मिलेगा आपको, कितना कुछ एक ब्लॉक में मिल रहा है। फिर से पेरीफील्ड्स, ये सब पेरीफील्ड्स है। चलिए आगे चलते हैं, देखते हैं आगे एक फॉरेस्ट जैसा एरिया मिलेगा आपको, तब मैं फ्रेंड्स यही वो फॉरेस्ट है। ये फॉरेस्ट जाके मिलता है कैनल में, जो कैनल में आने के टाइम में दिखाया था उसी का एक पार्ट है। यहाँ से उदलाबारी जा सकते हैं। ये कैनल का नाम है तिस्ता कैनल या आम्बारी कैनल भी हम लोग बोलते हैं। यहाँ से तो आगे एक डैम मिलेगा गजल डोबा, तिस्ता बैराज जो है, आप लोगों ने सुना होगा कहीं तिस्ता बैराज, तो हम वहीं जाएंगे। फ्रेंड्स यही है वो तिस्ता बैराज, हम लोग अभी क्रॉस कर रहे हैं। व्यू देखिए फ्रेंड्स, क्या व्यू है, वाह। और अभी मेरा दोस्त अग्निरूप गाड़ी चला रहा है, मैं पीछे बैठा हुआ है प्लेन।
अभी बीच में और एक फॉरेस्ट आएगा, वो फॉरेस्ट आपको देखने का पता नहीं चलेगा, नहीं दिखाऊंगा मैं वहाँ उसके। मैं वहाँ उसके घर पहुँचता हूँ, उसके घर में भेंट करके फिर जब निकलूँगा तो मैं ब्लॉग ओके मिलता है कुछ देर बाद। फ्रेंड्स मैं औरंगाबाद से निकल गया हूँ, अभी डायरेक्ट सिलीगुड़ी जाना है। तो आज का ब्लॉग कैसा लगा बताइएगा। ज़्यादा कुछ था नहीं, ब्लॉग किया नहीं, कर सकता था लेकिन मेरा दोस्त थोड़ा शाई है, इसलिए वो बोला कि नहीं मत कर, इसलिए हम नहीं किया। और हाँ, क्वालिटी टाइम भी स्पेंड करना था उसके साथ, इसलिए और ज़्यादा नहीं किया ब्लॉग। तो आएगा सामने और भी ब्लॉग्स आएंगे, और हैदराबाद का ब्लॉग तो ज़रूर आएगा, ज़रूर। वो मज़ा आएगा आपको, आगे कंटेंट है बहुत। तो अगर ये ब्लॉग आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब माई चैनल, शेयर दिस वीडियो विथ फैमिली एंड फ्रेंड्स। हमेशा जैसा बोलता हूँ, एंड थैंक यू फॉर ऑल हु हैव सब्सक्राइब एंड फॉर योर सपोर्ट। हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो आज का ब्लॉग में यही खत्म करता हूँ, बाय।